Dear students, join this online class of accountancy, class 12th, chapter NPO. Join fast. Within 5 minutes, I am going to start this topic as we have already started yesterday. We will continue with this topic. So join fast. And also tell your friends of your class to join this class. Definitely this class will be beneficial for you, and as I have told you yesterday that weightage of this class, this chapter is 10 marks in your board examination. Definitely this is my opinion, definitely you will able to secure 10 marks in this lesson out of 10. Students, please join fast this class. Hurry up. Good morning to all. This is accountancy class. Accountancy for class 12th. This is accountancy for class 12th. NPO, I have started yesterday this topic. This is accountancy for class 12th. I have started this topic yesterday. I will start this class within 5 minutes. थोड़ा सा कल का रिवाइज करेंगे हल्का सा, क्योंकि कुछ स्टूडेंट्स जिन्होंने आज ही ज्वाइन किया है वो थोड़ा स्टार्टिंग का थोड़ा सा पढ़ लें, उसके बाद फिर आगे कंटिन्यू करते हैं. यस्टरडे आई हैव टोल्ड यू इफ यू डोंट हैव स्टडी मटेरियल ऑफ क्लास 12th अकाउंटेंसी देन यू कैन व्हाट्सएप मी. I have given my WhatsApp number to you. I will send you the KVS study material. This is my WhatsApp number, and I will send you the KVS study material. If you will send me request for the study material, I will definitely send it to you, and definitely you will get the benefit of this study material. Na, you should have to start your study with this study material. This is the class 12th accountancy lesson NPO is going on today. If you don't have any material, you should have to get study material from me. I will provide you KVS study material for class 12th. Within few minutes, I am going to start this lesson, and I will tell you some terms which is used in NPO. This is the opportunity which is provided to you, study at home by KVS RO Delhi. I hope you will definitely get the benefit of this time, the efforts which are made by the KVS RO Delhi. Class 12th accountancy. This is class 12th accountancy, Sameer Khurana, NPO. Class 12th accountancy. This is class 12th accountancy.
विद इन फ्यू मिनट आई एम गोइंग टू स्टार्ट दिस लेसन. हाँ, 189 स्टूडेंट्स आर ऑनलाइन नाउ. तो फ्रेंड्स, स्टूडेंट्स, आई एम गोइंग टू स्टार्ट दिस लेसन. यस्टरडे आई हैव वी हैव डिस्कस एनपीओ. वी आर गोइंग टू टेक अ क्विक ओवरव्यू ऑन दिस टॉपिक because I as my opinion on lot of student joined this class today and yesterday there were few students, so that there are two types of organization. One is the profit making organization, another one is the not for profit organization. As we have studied in 11th class, profit making organization, ye they will prepare trading account, profit and loss account and balance sheet. ये कल के लिए थोड़ा overview है, उसके बाद फिर आगे start करेंगे, ठीक है. और not for profit making organization, they will prepare receipt and payment account, income and expenditure account and balance sheet. Balance sheet is the common in both the organization. Either that is the profit making organization or the नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन. ये मैं थोड़ा ओवरव्यू ले रहा हूँ बेटा, क्योंकि मुझे आगे कंटिन्यू करना है. ये कल की क्लास का है और इसमें ये मैं तुम्हें बता दूँ, यहाँ मैंने बताया ये इसका वेटेज 10 मार्क्स का है, है ना. इसमें मोस्टली एक इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट एक बनाने के लिए आ जाता है, एक मेटेरियल कंज्यूम या फंड बेस्ड अकाउंटिंग, और या सब्सक्रिप्शन का क्वेश्चन आता है, या सब्सक्रिप्शन का क्वेश्चन आता है, है? तो लेट वी स्टार्ट. नॉट फॉर प्रॉफिट, थोड़ा मैं यहाँ से थोड़ा जल्दी पढ़ाऊंगा क्योंकि मुझे आगे चलना है इसमें. नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन आर सेटअप विद द ऑब्जेक्टिव फॉर द सोशल वेलफेयर. इनका काम सोशल वेलफेयर का है, ये मैं कल पढ़ा चुका हूँ तुम लोगों को, है ना. ये थोड़ा सा तुम लोग देख लो, कल पढ़ाया था ये, क्योंकि मुझे आगे मैं कंटिन्यू करूँगा इसे. देख लें, फीचर्स, एंटिटी लीगल एंटिटी है, सोशल वेलफेयर पर्पज, ओनर ट्रस्ट है, ये कल पढ़ा है इसलिए मैं इसे ज़्यादा जल्दी नहीं ले रहा, तो तुम्हें ये देख लेना है ना. आज हमें यहाँ से शुरू करना है ना. सभी बच्चे स्टडी मटेरियल एटलीस्ट जरूर ले लें, है ना. क्लास ट्वेल्थ अकाउंटेंसी का स्टडी मटेरियल जरूर ले लें, और ये इट इज डेफिनेटली यू विल गेट सम नॉलेज. बहुत अच्छा स्टडी मटेरियल है ये, क्लास सेकंड है हमारी, क्लास टू है, ठीक है. तो लेट मी स्टार्ट स्टडी. यस्टरडे आई हैव टोल्ड यू दैट वी विल make two or three accounts, that is receipt and payment account, income and expenditure account in case, and balance sheet in case of not for profit organization, because these organizations are not earning any income. ठीक है, अब हमें कुछ ये terms discuss करनी थी. पहला term है entrance fees, first term is entrance fees. एंट्रेंस फीस, बात करें एंट्रेंस फीस की, ये कुछ टर्म्स आएंगे बेटा जब तुम उसे पढ़ोगे ना, ये एनपीओ अपनी बुक से या स्टडी मटेरियल से पढ़ना भी, या जहाँ से भी पढ़ोगे, या जिसके पास बुक से वो बुक से पढ़ोगे, तो सबसे पहले तुम इसमें पाओगे कि इसमें ये कुछ टर्म्स बार बार यूज होंगे और इन्हीं के बेस पे आगे मोस्टली यही आती हैं टर्म्स, है ना. एंट्रेंस फीस, अमाउंट पेड बाय द पर्सन एट द टाइम ऑफ बिकमिंग मेंबर. एंट्रेंस फीस का ध्यान रखना, एंट्रेंस फीस क्या है, द अमाउंट विच इज पेड बाय द पर्सन एट द टाइम ऑफ बिकमिंग मेंबर. वेन एवर अ पर्सन गोइंग टू बिकम मेंबर इन एनी सोशल वेलफेयर सोसाइटी, किसी भी क्लब,
किसी भी सोशल वेलफेयर एसोसिएशन का मेंबर बने जाएगा, देन व्हाट ही नीड टू डू, ही हैज टू पे सम अमाउंट, दैट इज कॉल्ड एंट्रेंस फीस। अब इस एंट्रेंस फीस के ट्रीटमेंट के बारे में भी सीधा सीधा डिस्कस कर लेते हैं, देखो क्योंकि इसे बार बार लेके चलने में से अच्छा यहीं तुम्हें बता देता हूँ मैं। एंट्रेंस फीस के बारे में आप लोगों को करना क्या है, एंट्रेंस फीस के बारे में दो कंडीशंस होती हैं। समटाइम, अब यस्टरडे आई हैव टोल्ड यू कि देर आर टू टाइप्स ऑफ इनकम और एक्सपेंसेस, कैपिटल इनकम और कैपिटल और कैपिटल एक्सपेंसेस, दूसरा रिवेन्यू इनकम एंड रिवेन्यू एक्सपेंसेस। ये दो तरह की हैं, रिवेन्यू इनकम, रिवेन्यू एक्सपेंसेस, कैपिटल इनकम, कैपिटल एक्सपेंसेस। जो हमारी रिवेन्यू इनकम है, मैंने कल बताया बेटा ये, इसलिए मैं थोड़ा सा, क्योंकि बच्चे काफ़ी सारे नए जुड़े हैं इसमें, तो उन्हें भी मैं बता दूं कि रिवेन्यू इनकम है वो हम इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में दिखाते हैं, इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में। कौन सी दिखाएंगे हम, रिवेन्यू इनकम और एक्सपेंसेस। रिवेन्यू इनकम और एक्सपेंसेस हम इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में दिखाएंगे। एंट्रेंस फीस, इसमें क्वेश्चन में दो दो चीज़ें इसमें हैं कि समटाइम इन द क्वेश्चन इट इज गिवन एंट्रेंस फीस इज टू बी कैपिटलाइज। अगर वो कैपिटलाइज क्वेश्चन में लिखा है एंट्रेंस फीस इज टू बी कैपिटलाइज, और दूसरा क्या है, नो इन्फॉर्मेशन इज गिवन, नो एडिशनल इन्फॉर्मेशन, वी कैन से एडिशनल इन्फॉर्मेशन, नो एडिशनल इन्फॉर्मेशन इज गिवन, देन इन इन दीज आर टू डिफरेंट केसेस। एक तो एडिशनल इन्फॉर्मेशन में कहा है कि एंट्रेंस फीस इज टू बी कैपिटलाइज, दूसरा एंट्रेंस उस एडिशनल इन्फॉर्मेशन में कुछ नहीं बताया। तो तुम्हें करना क्या है, पहले तो डेफिनेशन तुम्हें याद है, द अमाउंट विच इज पेड बाय द पर्सन टू द सोसाइटी टू बिकम मेम, द अमाउंट पेड बाय द पर्सन एट द टाइम ऑफ बिकमिंग मेंबर ऑफ द सोसाइटी। कोई भी सोसाइटी है, कोई भी वेलफेयर सोसाइटी है, उसका मेंबर बनने के समय में जो देना है। अगर एंट्रेंस फीस के बारे में थोड़ा जरूर नोट करना बेटा, अगर इसके बारे में कुछ ना बताए, है ना, तो अगर कह दे वो कैपिटलाइज है क्वेश्चन में, एडिशनल इन्फॉर्मेशन में कह दे कि एंट्रेंस फीस इज टू बी कैपिटलाइज, तो इसे बैलेंस शीट में लिखेंगे, एंट्रेंस फीस इज टू बी कैपिटलाइज, तो बैलेंस शीट की कौन सी साइड में, लायबिलिटी साइड में, ये ध्यान रखना। अगर कैपिटलाइज कहेगा ये कैपिटलाइज है, कैपिटलाइज कहेगा तो बैलेंस शीट की लायबिलिटी साइड में। इफ एंड देर इज नो एडिशनल इन्फॉर्मेशन इन द क्वेश्चन, देन इट इज ट्रीटेड एज रिवेन्यू इनकम, रिवेन्यू इनकम, रिवेन्यू इनकम को हम कहाँ दिखाएंगे, इनकम साइड में, इनकम साइड ऑफ इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट, इनकम साइड इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में ही होगी, तो वी विल शो इट टू इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट इफ देर इज नो एडिशनल इन्फॉर्मेशन गिवन। कुछ कई दफा क्वेश्चंस में क्या होता है कि मान लो 100 रुपीज हमारी एंट्रेंस फीस है, इसमें से इसने कहा कि 60% एंट्रेंस फीस इज टू बी कैपिटलाइज, तो उस केस में क्या करेंगे, 60% इसे तो हम क्या करेंगे, बैलेंस शीट की जो कैपिटलाइज हुआ मैंने यहाँ बताया, देखो जो कैपिटलाइज होगा बैलेंस शीट की लाइबिलिटी साइड में दिखाया जाएगा, जो कैपिटलाइज होगा बैलेंस शीट की लाइबिलिटी साइड में। अगर 50% इसने क्वेश्चन में कह दिया 60% एंट्रेंस फीस इज टू बी कैपिटलाइज, 60 60 रुपीज़ बैलेंस शीट की लाइबिलिटी साइड में, और बाकी हमारा 40 रुपीज़ इनकम में, 40 रुपीज़ इनकम एंड एक्सपेंडिचर का इनकम साइड, ठीक है, समझ में आया, ये उम्मीद है समझ में आया होगा, ठीक है। कोई डाउट हो तो जरूर पूछना। लाइफ मेंबरशिप फीस और लाइफ सब्सक्रिप्शन बोथ आर सेम, बोथ टर्म्स आर सेम, लाइफ मेंबरशिप फीस, लाइफ सब्सक्रिप्शन, एज वी ऑलरेडी स्टडीड द डेफिनेशन ऑफ कैपिटल रिसीव्ड, द कैपिटल रिसीव्ड इज दैट रिसीव्ड विच इज रिसीव्ड वंस इन अ लाइफ, है ना, कैपिटल एक्सपेंडिचर आर एक्सपेंडिचर विच आर इनकर्ड वंस इन अ लाइफ।
अब लाइफ मेंबरशिप फीस पूरा लाइफ लिख दिया इसने, लाइफ मेंबरशिप फीस इसका मतलब क्या हुआ, ये होल लाइफ के लिए है, होल लाइफ के लिए है, तो ये बैलेंस शीट की किधर जाएगी, हमारा बैलेंस शीट की लाइबिलिटी साइड में, बैलेंस शीट की लाइबिलिटी साइड में। लाइफ सब्सक्रिप्शन भी लिख सकता है इसमें, इसमें ये क्या कर सकता है, लाइफ सब्सक्रिप्शन या लाइफ मेंबरशिप फीस, इसमें कोई डाउट तो नहीं है किसी बच्चे को, है ना, कोई अगर डाउट हो तो बिल्कुल इसे डिस्कस करना, है ना। लाइफ मेंबरशिप फीस बैलेंस शीट की लाइबिलिटी साइड में लिखनी है, और लाइफ सब्सक्रिप्शन होगा तो वो उसका मीनिंग भी सेम होता है ना। एंट्रेंस फीस क्या हुआ, देखो मैं इस बार बार इसलिए रिपीट करूंगा बेटा, क्योंकि सभी बच्चे इक्वल नहीं होते, कुछ बच्चे थोड़ा सा वैसे तो सभी पढ़ने में सभी का दिमाग एक जैसा होता है, भगवान ने सबको एक जैसा दिमाग दिया है, सब अच्छे से पढ़ेंगे, जो पढ़ते हैं सभी पढ़ेंगे, वैसे मुझे उम्मीद है, जो बाकी सभी आगे बढ़ते हैं, है ना। थोड़ा सा कुछ कुछ थोड़ा सा पढ़ने में ज़्यादा टाइम ले लेते हैं, कुछ थोड़ा सा कम, है ना। तो लाइफ मेंबरशिप फीस एक बार मिलेगी, एंट्रेंस फीस भी मैंने तुम्हें बता दिया, जो मेंबर बनने के लिए जो पे करते हैं, क्वेश्चन में लिखा है कि भाई ये कैपिटलाइज करने तो बैलेंस शीट की लाइबिलिटी में दिखाना, कुछ नहीं लिखा है तो इनकम साइड में दिखा देना, कुछ ना लिखे तो इनकम साइड में दिखा देना, ठीक है। उसके बाद है डोनेशन, अब डोनेशन की बात करें, डोनेशन इज द अमाउंट, है ना, डोनेशन इज द अमाउंट रिसीव्ड फ्रॉम द पर्सन, रिसीव फ्रॉम अ पर्सन, फर्म, कंपनी, बाय वे ऑफ गिफ्ट। थोड़ा स्लो में इसलिए बोल रहा हूं कि सबको समझ में आ जाए। डोनेशन इज अ अमाउंट रिसीव्ड फ्रॉम अ पर्सन, कोई पर्सन दे सकता है, फर्म दे सकती है, और कंपनी दे सकती है, बाय वे ऑफ गिफ्ट, ठीक है, गिफ्ट के रूप में, यहाँ मैंने गिफ्ट वर्ड यूज किया है ना, ये गिफ्ट के रूप में मिलता है। मैं कोई फॉर्म हूँ, मैं किसी को दे सकता हूँ, है ना। मान लो मैं कोई पर्सन हूँ या कोई पर्सन है, मेरी कोई कंपनी, मेरी कंपनी किसी को दे सकती है, तुम किसी को दे सकते हो, या कोई जो है कोई भी पर्सन किसी को दे सकते हैं। तो ये जब ये नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन को मिलती है डोनेशन बोलेंगे। डोनेशन भी दो तरह की हो सकती है, स्पेसिफिक और जनरल, ये ध्यान रखना, कैसी हो सकती है, स्पेसिफिक और जनरल। स्पेसिफिक डोनेशन मतलब वो डोनेशन जो किसी स्पेशल पर्पज के लिए दी, द स्पेसिफिक डोनेशन विच इज गिवन टू द नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन फॉर स्पेशल पर्पज। देखो स्पेशल पर्पज में का मतलब ये हुआ बेटा इसमें कि डोनेशन के सामने कुछ प्रीफिक्स कर देंगे, है ना, डोनेशन के सामने कुछ प्रीफिक्स किया हमने, जैसे डोनेशन फॉर प्रीफिक्स या सफिक्स कुछ किया, डोनेशन फॉर बिल्डिंग या बिल्डिंग है ना, डोनेशन फॉर ग्राउंड, डोनेशन फॉर लाइब्रेरी बुक्स, ऐसे करके, है ना। जब स्पेसिफिक मतलब डोनेशन के साथ में कोई कुछ चीज को जोड़ दें, डोनेशन फॉर बिल्डिंग, है ना, डोनेशन फॉर ग्राउंड, अपकीप ऑफ ग्राउंड, है ना, जैसे इसने कह दिया, तो वो स्पेसिफिक डोनेशन होते हैं। स्पेसिफिक डोनेशन हमारी बैलेंस शीट की, बैलेंस शीट होगी ना उसकी लाइबिलिटी साइड में दिखाना। स्पेसिफिक डोनेशन कहाँ दिखाओगे, नोट भी करना बेटा ये, है ना, नोट करना, या जो भी ये वीडियो लेक्चर अगर ऑनलाइन हो तो उसमें दोबारा देख लेना, लेकिन डेफिनेटली कि तुम्हें जो है बेनिफिट मिलेगा इस चीज़ का, और सब अच्छे से पढ़ें, है ना सभी। दूसरा क्या है, जनरल डोनेशन। जनरल डोनेशन में कोई जनरल पर्पज मतलब इसमें पर्पज ही मेंशन नहीं किया। अब जब तुम इनकम, जब रिसीप्ट एंड पेमेंट अकाउंट देखोगे तो रिसीप्ट एंड पेमेंट अकाउंट में रिसीप्ट साइड में डोनेशन लिखा है ना। व्हेन एवर यू विल सी द रिसीप्ट साइड ऑफ द रिसीप्ट एंड पेमेंट अकाउंट, यू यू विल फाइंड ओनली वर्ड विदाउट एनी सफिक्स एंड प्रीफिक्स, यू विल फाइंड अ वर्ड डोनेशन, दैट इज कॉल्ड जनरल डोनेशन, और एडिशनल इन्फॉर्मेशन में भी कुछ ना दिया हो, है ना। तो जनरल डोनेशन ये हम इनकम एंड एक्सपेंडिचर के इनकम साइड में लिखते हैं बेटा, इनकम एंड एक्सपेंडिचर के कौन से साइड में, इनकम साइड में। इसे नोट करना, जब है ना क्वेश्चन करेंगे तो उस समय हमें ये दिमाग में रहेगा कि हाँ भाई हमें करना क्या है ना।
जब क्वेश्चन करेंगे ना, ये बड़ा हेल्प करेगा तुम्हें, है ना। जब पढ़ाते हैं बच्चों को तो बच्चों को बड़ा हेल्प करता है, उन्हें नोट्स वगैरह इस तरीके से ही बना के देते हैं। थोड़ा सा अपना साफ साफ लिख लेना तुम लोग, मेरी तो हैंडराइटिंग थोड़ा ख़राब होगी, हो सकता है, तो हो सकता है नहीं है, लेकिन तुम लोग अच्छे से लिख लेना इसे। डोनेशन क्या हुआ, स्पेसिफिक डोनेशन, बैलेंस शीट की लायबिलिटी में स्पेसिफिक मैंने बताया, डोनेशन के साथ कोई भी वर्ड अगर जोड़ दें, है ना। दूसरा जनरल डोनेशन, अब बात करते हैं जनरल डोनेशन इनकम एंड एक्सपेंडिचर के कौन से साइड में, इनकम साइड में, इनकम एंड एक्सपेंडिचर के इनकम साइड में। उसके बाद आए लेगेसी, लेगेसी अमाउंट रिसीव्ड एज पर विल ऑफ डिसीज्ड पर्सन, अमाउंट रिसीव्ड एज पर विल ऑफ डिसीज्ड पर्सन, डिसीज्ड पर्सन की विल, विल विल समझते हो ना, विल का मतलब होता है जैसे हम हिंदी में एक वर्ड यूज करते हैं वसीयत, है ना। कोई पर्सन है, उसने अपना विल किसी के नाम लिख दी, उसने विल क्या किया, अपनी फैमिली मेम्बर्स को ना के नाम ना लिख के उसने क्या किया, किसी थर्ड पर्सन के नाम से विल लिख दी, या सोशल एंड नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन, कोई भी एनजीओ है या कोई सोशल वेलफेयर एसोसिएशन है, उस सोशल वेलफेयर एसोसिएशन के लिए उसने विल लिख दी। अगर अब लेगेसी क्या है, इट इज़ द अमाउंट रिसीव्ड बाय नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन एज पर द विल ऑफ डिसीज्ड पर्सन, द डोनर मे और मे नॉट स्पेसिफाई द पर्पस फॉर विच डोनेटेड अमाउंट कैन बी यूज्ड, इट शुड बी ट्रीटेड एज कैपिटल रिसीव्ड एंड सो ऑन इन द लाइबिलिटी साइड ऑफ द बैलेंस शीट, लाइबिलिटी साइड ऑफ द बैलेंस शीट। मैं एक क्वेश्चन देख रहा था बेटा टीएस ग्रेवाल में, उसमें से इनकम साइड में दिखा रखा था, थोड़ा सा डिस्प्यूटेड है, लेकिन अब आजकल जो है इसे लेगेसी को बैलेंस शीट की, क्योंकि अगर स्पेशल पर्पज से है तो तब तो डेफिनेटली ये दिस विल बी द लाइबिलिटी फॉर द फर्म, क्योंकि वो स्पेसिफिक पर्पज के लिए यूज करना है, ठीक है। तो ये लाइबिलिटी होगी। उसके बाद हमारा क्या आता है, लेगेसी मैंने तुम्हें बताया, दिस इज द विल, दिस इज द विल ऑफ डिसीज्ड पर्सन इन फेवर ऑफ नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन, है ना, कोई विल अपनी लिख के गया, वसीयत लिख के गया। उसके बाद हम करते हैं सब्सक्रिप्शन, सब्सक्रिप्शन अमाउंट पेड बाय मेंबर टू मेंटेन देयर सब्सक्रिप्शन, मेंबरशिप सॉरी। अब देखो कई दफ़ा बच्चे पूछ लेते हैं को क्लास में कि सर एंट्रेंस फीस और सब्सक्रिप्शन में क्या डिफरेंस है। एंट्रेंस फीस का तो मैंने तुम्हें बताया ऊपर कि एंट्रेंस फीस क्या है, इफ़ यू वांट टू बिकम मेंबर देन यू शुड हैव टू पे एंट्रेंस फीस, इफ यू वांट टू बिकम मेंबर यू हैव टू पे एंट्रेंस फीस। ये तो हमारा हुआ मेंबर बनना, मैं किसी सोसाइटी का या किसी क्लब का या किसी एसोसिएशन का मेंबर बनना चाहता हूं तो मुझे क्या पे करना पड़ेगा, एंट्रेंस फीस। और मैं अपनी मेंबरशिप को कंटिन्यू रखना चाहता हूं तो मैं जो पेमेंट करूंगा मेंबरशिप को कंटिन्यू रखने के लिए, मेंटेन करने के लिए, उसे कहते हैं सब्सक्रिप्शन, है ना, उसे क्या कहते हैं सब्सक्रिप्शन। मेंबरशिप को मेंटेन करने के लिए जो अमाउंट दिया जाता है सब्सक्रिप्शन होता है। सब्सक्रिप्शन में भी कई दफ़ा लिख देते हैं भाई स्पेसिफिक सब्सक्रिप्शन, सब्सक्रिप्शन फॉर बिल्डिंग, अगर सब्सक्रिप्शन स्पेसिफिक हो जाए, सब्सक्रिप्शन अगर स्पेसिफिक हो जाए, स्पेसिफिक, तो सब्सक्रिप्शन स्पेसिफिक हो जाएगा तो ये भी लाइबिलिटी बन जाएगा, लाइबिलिटी बन जाएगा बेटा, यहाँ ध्यान रखना, अगर मैं लाइबिलिटी बनने की बात कर रहा हूँ तो ये बैलेंस शीट की लाइबिलिटी साइड में जाती हैं, है ना। और मोस्टली आइटम यस्टरडे वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड दैट रिसीप्ट एंड पेमेंट अकाउंट, रिसीप्ट एंड पेमेंट अकाउंट का टू बैलेंस ब्रॉड डाउन छोड़ दें, है ना, बाकी मोस्टली आइटम क्लोजिंग बैलेंस शीट में जाती हैं, है ना, मोस्टली आइटम क्लोजिंग बैलेंस शीट में जाती हैं, ठीक है। तो ये स्पेसिफिक सब्सक्रिप्शन वैसे तो हमारी इनकम होगी, ये हमारा इनकम होगी, है ना, इनकम होगी, इसे इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट जब हम बनाएंगे उसे इनकम साइड में, इनकम साइड मतलब, इनकम साइड मतलब होता है इसका क्रेडिट साइड, इसकी क्रेडिट साइड में दिखाएंगे, ठीक है, समझ में आया, है ना, उम्मीद है समझ में आ रहा होगा, ठीक है। और पढ़ लें थोड़ा ध्यान लगा के, देखो ये सब केवीएस तुम बच्चों के लिए और हम टीचर्स तुम बच्चों के लिए हैं, और केवीएस भी तुम बच्चों के लिए इतना एफर्ट कर रहा है तो तुम्हें भी थोड़ा सा पढ़ना चाहिए सीरियसली, है ना, अपने लिए भी
पेरेंट्स के लिए भी, ठीक है, ये तुम्हारे लिए बहुत ज़रूरी है बेटा, लाइफ में काम आएगा। सब्सक्रिप्शन मैंने बताया इनकम साइड में दिखाना है, अगर इसके साथ कोई वर्ड यूज कर दे सब्सक्रिप्शन फॉर, जैसे इसने कह दिया सब स्पेसिफिक मतलब सब्सक्रिप्शन फॉर फॉर बिल्डिंग, है ना, तो फिर ये स्पेसिफिक हो गया है, फिर ये हमारी बैलेंस शीट की लायबिलिटी साइड में चला जाएगा। और केवीएस का स्टडी मटेरियल जरूर अपना रख लें अपने पास, है ना, अगर नहीं हो तो अपने क्लास टीचर्स को बोल दें, और फिर भी अगर दिक्कत हो केवीएस के स्टडी मटेरियल नहीं मिल पा रहा हो तो मुझे बता दें, तो मैं तुम्हें बता दूंगा। मैंने व्हाट्सएप नंबर अपना दे दिया था, एक दो बच्चों ने कल मांगा तो मैंने उन्हें सेंड कर दिया था, है ना। स्टडी मटेरियल से तुम्हें एटलीस्ट कुछ मिलेगा, कुछ नहीं काफ़ी कुछ मिलेगा, अच्छा लिखा हुआ है ना, बड़े अच्छे एफर्ट्स हैं उसमें। बिजनेस स्टडी का भी हमारा बहुत अच्छा स्टडी मटेरियल है केवीएस का। उसके बाद है गवर्नमेंट ग्रांट, जनरल हो सकती है स्पेसिफिक हो सकती है ना, गवर्नमेंट ग्रांट भी जनरल हो सकती है स्पेसिफिक, ध्यान रखना जनरल मतलब उसका कोई पर्पज मेंशन नहीं है। हाँ, ये 10 मार्क्स का लेसन है, ये मैंने शुरू स्टार्टिंग में ही बताया 10 मार्क्स का है, और ये पक्का बहुत इजीली हो जाता है बच्चे इसमें जो है, अगर चलो हम मान के चले एवरेज स्टूडेंट जो है इसमें 8-9 मार्क्स तो ले ही लेते हैं, है ना। तो गवर्नमेंट ग्रांट जनरल है तो ये इनकम में जाएगी, क्योंकि तो गवर्नमेंट ग्रांट है ना, ये यूजुअली गवर्नमेंट है ना, ये जितनी भी सोशल वेलफेयर में जो जुड़ी हुई ऑर्गेनाइजेशन है इसमें नेशनल लेवल पे या इंटरनेशनल लेवल पे कोई ना कोई ग्रांट मिलती रहती है इन लोगों को, है ना, इन लोगों को कोई ना कोई ग्रांट मिलती रहती है, और इन्हें रेगुलर रेगुलर नहीं, साल में एक दो बार कभी कभी कोई दे देता है कभी कोई, तो वो इन्हें मिलती है, तो इसलिए हमें इसे जनरल भी हो सकते हैं। और गवर्नमेंट ग्रांट अगर किसी स्पेसिफिक पर्पज से है ना, कोई स्पेशल पर्पज है गवर्नमेंट ग्रांट का, पर्पज मेंशन कर दिया के गवर्नमेंट ने मेंशन किया ग्रांट फॉर बिल्डिंग, ग्रांट फॉर ग्राउंड, ग्रांट फॉर लाइब्रेरी, ग्रांट फॉर फर्नीचर, ठीक है, अगर इस कोई पर्पज मेंशन किया है देन यू शुड हैव टू यूज दैट स्पेसिफिक पर्पज, और स्पेसिफिक पर्पज होगा तो ये लाइबिलिटी हो जाएगी हमारी, अदरवाइज वी विदाउट एनी इंफॉर्मेशन वी ऑलवेज यूज दिस गवर्नमेंट ग्रांट एज इनकम, रिवेन्यू इनकम, है ना। यस्टरडे आई हैव क्लियरली डिस्कस द कंसेप्ट ऑफ रिवेन्यू एक्सपेंडिचर एंड कैपिटल एक्सपेंडिचर, रिवेन्यू इनकम एंड कैपिटल इनकम। इसमें जब हम इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट बनाते हैं तो इसमें रिवेन्यू इनकम और रिवेन्यू एक्सपेंडिचर ही आएंगे। रिवेन्यू इनकम, दोबारा मैं बता रहा हूँ, रिवेन्यू इनकम वो इनकम है जो बार बार होती है ना। कैपिटल इनकम और कैपिटल एक्सपेंडिचर वो होंगे जो एक बार होते हैं, उसके बाद वो जो है बार बार नहीं होते, मतलब जैसे हमने बिल्डिंग खरीदनी है तो एक बार ही। इंटरेस्ट ऑन जनरल फंड इन्वेस्टमेंट, ये भी हमारी इनकम होगी, मतलब फंड जनरल फंड है इनकम, ठीक है। अगर कोई स्पेसिफिक कोई फंड है तो उसका भी मैं अभी फंड बेस अकाउंटिंग में तुम्हें बता दूंगा, वैसे मैं कुछ चीज़ें, मैं फंड बेस अकाउंटिंग का एक क्वेश्चन कई दफ़ा पूछते हैं तो वो मैं तुम्हें बताऊंगा कैसे करना है। अगर जनरल फंड है फिर फंड बेस अकाउंटिंग भी, चलो ये इसके नीचे मैंने लिखा हुआ है, फंड बेस अकाउंटिंग में अगर इंटरेस्ट होगा और इनकम और फंड, देखो फंड बेस अगर कोई मान लो मैंने कहा यहाँ प्राइज फंड, क्या कहा, प्राइज फंड और प्राइज फंड और प्राइज एक्सपेंसेस भी होंगी इसके ना, इनकम फंड, जैसे हम टूर्नामेंट फंड मान लेते हैं, ये टूर्नामेंट फंड है, टूर्नामेंट इनकम है ये, और ये टूर्नामेंट इनकम है, और टूर्नामेंट एक्सपेंसेस भी मान लो गिवन है, टूर्नामेंट एक्सपेंसेस। अब हमें इस केस में क्या करना, टूर्नामेंट फंड है, टूर्नामेंट इनकम है, टूर्नामेंट एक्सपेंसेस है, जो फंड होगा और उसे हम बैलेंस शीट की लाइबिलिटी में लिखेंगे, और उससे रिलेटेड जो इनकम होंगी उसमें जोड़ दिया जाएगी। इनकम को क्या करेंगे इसमें, प्लस इस फंड में इनकम को प्लस, एक्सपेंसेस जो हैं एक्सपेंसेस को माइनस, और इंटरेस्ट को भी हम प्लस कर लेंगे, है ना, इंटरेस्ट को भी हम प्लस कर लेंगे, ये ध्यान रखना। फंड डायरेक्ट हमारा बैलेंस शीट की कहाँ जाएगा, लायबिलिटी साइड में,
उसमें उससे रिलेटेड जो इनकम होगी ऐड हो जाएगी, और उससे रिलेटेड जो हमारी एक्सपेंसेस होंगे वो उसमें माइनस हो जाएंगे और इंटरेस्ट भी उसमें ऐड हो जाएगा। ठीक है, बाकी डिटेल में से डिस्कस करेंगे, क्वेश्चन भी करेंगे इसका। अभी मैं थोड़ा सा आज ये चीज़ें करा दूं, कल से कुछ और चीज़ें लेंगे क्वेश्चन रिलेटेड। सेल्स ऑफ ओल्ड न्यूज़पेपर, बेटा जैसा कि हमारे सभी के घरों में न्यूज़पेपर, मैगजीन डेली आते हैं या मंथली आते हैं, मैगजीन मंथली आ जाती है, न्यूज़पेपर डेली आ जाते हैं, तो हम उसे एक रेगुलर इंटरवल के बाद आफ्टर 2 मंथ, 3 मंथ, 1 मंथ सेल करते हैं। आफ्टर 2 मंथ, 3 मंथ और 1 मंथ हम इसे सेल करते हैं तो ये हमारी रिवेन्यू इनकम होगी, है ना, रिवेन्यू इनकम, रिवेन्यू इनकम होगी, तो ये इनकम साइड में आएगी, इनकम साइड। ये एक रजिस्टर पे नोट कर लेना बेटा ये सब चीज़ें, जब क्वेश्चन करोगे वाकई बहुत इजीली क्वेश्चन हो जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी तुम लोगों को, है ना। अभी तो मैं ये बता रहा हूँ, उसके बाद जब क्वेश्चन करेंगे तो आगे डिस्कस करेंगे। सेल्स ऑफ ओल्ड स्पोर्ट्स मटेरियल, ठीक है, अगर इसका ओपनिंग क्लोजिंग स्टॉक दिया होगा तो उसे उसमें एडजस्टमेंट होगी, अदरवाइज हम जो सेल्स ऑफ ओल्ड स्पोर्ट्स मटेरियल है ना, देखो अगर ओपनिंग क्लोजिंग दिया है तो हमें इसका निकालना पड़ेगा मटेरियल कंज्यूम्ड द। अब मैं इसे तुम्हें बता देता हूँ, सेल्स ऑफ ओल्ड स्पोर्ट्स मटेरियल द अमाउंट रिसीव्ड इज ट्रीटेड एज रिवेन्यू इनकम अज्यूमिंग दैट बुक वैल्यू इज जीरो, है ना। अगर इसकी कोई ओपनिंग क्लोजिंग नहीं दे रखा तो फिर तो इसका सेल्स ऑफ ओल्ड स्पोर्ट्स मटेरियल हम इसे रिवेन्यू इनकम मान लेंगे, अगर इसका कोई ओपनिंग क्लोजिंग नहीं दे रखा तो फिर हम इसे रिवेन्यू इनकम मान लेंगे, और इसे कहाँ दिखाएंगे, इनकम, इनकम साइड में, वी विल शो इट इन इनकम साइड ऑफ द इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट। सेल ऑफ ओल्ड एसेट्स, सेल ऑफ ओल्ड एसेट्स, सेल ऑफ ओल्ड एसेट्स वी विल नॉट शो इन इन इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट, वी ऑलवेज शो इट इन बैलेंस शीट, और बैलेंस शीट के एसेट साइड में, बैलेंस शीट के एसेट साइड में उस पर्टिकुलर एसेट्स में से माइनस कर लेंगे, है ना। बैलेंस शीट में लेके जाएंगे सेल ऑफ ओल्ड एसेट्स, क्या करेंगे हम बैलेंस शीट में लेके जाएंगे और बैलेंस शीट के एसेट साइड में एसेट्स में से इसे माइनस करेंगे, ठीक है। अब आगे क्या है इसमें, जैसे लॉस ऑन सेल ऑफ एसेट्स होगा, तो मान लो कोई एसेट्स है, प्राइस कॉस्ट ऑफ एसेट्स इज 10,000 एंड वी सोल्ड एट अ प्राइस, सेल्स प्राइस क्या है हमारा इसका 8,000। अब इस केस में क्या हुआ बेटा, लॉस हुआ, लॉस, लॉस ऑन सेल ऑफ ऑफ एसेट्स, इस केस में क्या हुआ, लॉस ऑन सेल ऑफ एसेट्स। अब लॉस ऑन सेल ऑफ एसेट्स है तो ये हम एक्सपेंडिचर में लेके जाएंगे, देखो जितने की कॉस्ट है वो इसमें जानी है, बैलेंस शीट में माइनस हो जाएगी, जितने भी कॉस्ट है, मान लो यहाँ मेरी बिल्डिंग थी 1 लाख रुपीज़ की, उसमें से मैंने 10,000 की सेल कर दी, कॉस्ट माइनस होती है तो बैलेंस शीट में 90,000 दिखाएंगे। अब वो 10,000 की बिल्डिंग मैंने 8,000 में सेल की है, 10,000 की बिल्डिंग कितने में सेल की है, 8,000 में, तो 8,000 वी विल शो इन एक्सपेंडिचर साइड, एक्सपेंसिव नहीं है ये, एक्सपेंडिचर है ना, एक्सपेंडिचर साइड है ना, और इनकम एंड एक्सपेंडिचर के कौन से साइड में दिखाओगे इसे बेटा, एक्सपेंडिचर साइड में, ठीक है। उम्मीद है ये समझ में आ रहा होगा बेटा, है ना, उम्मीद है आप लोगों को ये समझ में आ रहा होगा। गेन, गेन ऑन सेल ऑफ एसेट्स, गेन ऑन सेल ऑफ एसेट्स, जैसे ये अभी मैंने यहाँ तुम्हें बताया ना, ये बताया तुम्हें लॉस ऑन सेल ऑफ एसेट्स, 10,000 के एसेट्स 8,000 में सेल की, 10,000 के एसेट्स कितने में सेल की, 8,000 में, तो 2,000 का लॉस हुआ, दैट लॉस इन शोन इन द एक्सपेंडिचर साइड। इफ आई विल सेल दिस एसेट्स एट द सेल्स प्राइस इज 18,000, है ना,
10,000 के एसेट से 18,000 में सेल कर दूं तो ये प्रॉफिट हो जाएगा। 10,000 की मान लो एसेट से कॉस्ट है इसकी, है ना, एंड आई हैव सोल्ड सोल्ड एट 18,000 रुपीज़। कितने में सेल की? 18,000 रुपीज़ में। अब 18,000 में सेल की है तो यहाँ क्या हुआ, 8,000 का प्रॉफिट, प्रॉफिट हुआ ना 8,000 का, ये इनकम साइड में आएगा, इनकम साइड ऑफ इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट, इनकम साइड ऑफ इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट। क्लियर? ध्यान रखना कि हम जब बैलेंस शीट में माइनस करेंगे एसेट्स, एसेट्स को कॉस्ट से माइनस करते हैं, है ना। जब बैलेंस शीट सेल ऑफ एसेट्स को हम इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में नहीं लेंगे, लेकिन उसका जो लॉस या प्रॉफिट है उसे इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में लेते हैं, है ना। उसका जो डेप्रिसिएशन है उसे इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में लेते हैं। लॉस ऑन सेल ऑफ एसेट्स है, जैसे मैंने अभी बताया था इधर लॉस ऑन सेल ऑफ एसेट्स है, वी विल शो दैट इन एक्सपेंडिचर साइड। एंड गेन ऑन सेल ऑफ एसेट्स है तो जितना भी गेन है, जैसे ये 8,000 मैंने यहाँ मेंशन किया है, वी विल शो दैट अमाउंट इन द विच साइड, इन इनकम साइड। ऑनोरेरियम, कई दफ़ा बच्चे कन्फ्यूज होते हैं सैलरी और ऑनोरेरियम में क्या डिफरेंस है ना। सम टाइम दे आस्क मी दैट व्हाट इज डिफरेंस बिटवीन द ऑनोरेरियम एंड सैलरी। अब ऑनोरेरियम और सैलरी में छोटा सा डिफरेंस है, द अमाउंट पेड टू दोज पर्सन हु आर नॉट रेगुलर एम्प्लॉई, है ना। ऑनोरेरियम, द अमाउंट पेड टू दोज पर्सन हु आर नॉट रेगुलर एम्प्लॉय, हु आर नॉट रेगुलर एम्प्लॉय, दैट इज कॉल्ड ऑनोरेरियम, है ना। होता है कई दफ़ा, देखो जो सोशल वेलफेयर एसोसिएशंस हैं या सोशल सोसाइटीज़ हैं, वहाँ कई दफ़ा कोई लेक्चर के लिए आया या किसी गेस्ट को उन्होंने बुलाया, उसे कुछ अमाउंट पे किया, और वो एम्प्लॉय तो नहीं है वो उसका ऑर्गेनाइजेशन का, तो डेफिनेटली ही विल गेट सम अमाउंट। इफ एन जी ओ या एन पी ओ विल पे सम अमाउंट टू दैट पर्सन हु इज नॉट अ रेगुलर एम्प्लॉय, दैट इज कॉल्ड ऑनोरेरियम एंड इट विल कम इन द एक्सपेंडिचर साइड, इट विल कम इन द एक्सपेंडिचर साइड। ये नोट करते चलना बेटा, कौन से साइड में दिखाएंगे हम, इनकम में दिखाएंगे या एक्सपेंडिचर में दिखाएंगे, है ना। ठीक है, कौन सी साइड में दिखाना है हमें, इनकम साइड में दिखाना है या एक्सपेंडिचर साइड में दिखाना है, इसे नोट करना, ये नोट करना बहुत ज़रूरी है। जब मैं कल क्वेश्चन कराऊंगा ना तो तुम्हें ये ध्यान रहना चाहिए कि सर ने ये बताया था कि इसे दिस अमाउंट विल बी शोन इन द एक्सपेंडिचर साइड, दिस अमाउंट इज शोन इन द बैलेंस शीट, दिस इज इन इनकम साइड। सो इफ यू विल लर्न एंड मेमोराइज दिस ट्रांजेक्शन देन डेफिनेटली यू विल बी एबल टू सॉल्व दिस क्वेश्चन, है ना। नेक्स्ट इज द स्टॉक ऑफ स्टेशनरी मेडिसिन एंड बैट्स एंड बॉल, है ना। कंज्यूम मैंने पहले ही बता दिया, स्टॉक कंज्यूम करते हैं तो उसे हम क्या करेंगे, बैलेंस शीट, उसे कंज्यूम को हम दिखाएंगे इनकम और एक्सपेंडिचर के एक्सपेंडिचर साइड में। जो स्टॉक होगा, अगर इसका ओपनिंग बैलेंस, ओपनिंग बैलेंस शीट में, येस्टरडे आई हैव टोल्ड यू दैट वी हैव टू प्रिपेयर टू बैलेंस शीट इन दिस क्वेश्चन, वन इज ओपनिंग बैलेंस शीट, अनदर वन इज द क्लोजिंग बैलेंस शीट, वन इज ओपनिंग बैलेंस शीट, अनदर वन इज द क्लोजिंग बैलेंस शीट। ओपनिंग बैलेंस शीट, ओपनिंग स्टॉक ओपनिंग बैलेंस शीट में, क्लोजिंग स्टॉक ओपनिंग स्टॉक ओपनिंग बैलेंस शीट में, क्लोजिंग स्टॉक इन क्लोजिंग बैलेंस शीट, क्लोजिंग बैलेंस शीट, बस इसमें ये था। सभी ध्यान देना इसमें, है ना, और अपना थोड़ा सा, फिर मैं तुम्हें कह रहा हूँ बेटा जब तक बुक्स नहीं, अपना स्टडी मटेरियल ही पढ़ लेना, है ना, तो थोड़ा थोड़ा क्या काफ़ी कुछ समझ में आ जाएगा उसमें। नेक्स्ट है डिफेंस बॉन्ड, बॉन्ड इसे हम डिवेंचर भी बोल देते हैं ना,
अब ये तो डिबेंचर नहीं इशू करते क्योंकि ये तो नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, दीज ऑर्गेनाइजेशन कैन नॉट इशू डिबेंचर, कैन नॉट इन्वेस्ट, कैन नॉट गेट फंड फ्रॉम द शेयर्स और डिबेंचर, है ना। अब ये क्या करते हैं, ये कई दफ़ा किसी डिफेंस बॉन्ड वगैरह में इन्वेस्ट कर देते हैं पैसा, है ना। डिफेंस बॉन्ड में एक तरह से इन्वेस्टमेंट होगी, है ना, इन्वेस्टमेंट। अब इन्वेस्टमेंट होगी तो इन्वेस्टमेंट कौन कहाँ जाएगी, बैलेंस शीट की एसेट साइड, बैलेंस शीट की एसेट साइड, ठीक है। इसे हम लिखेंगे बैलेंस शीट की एसेट साइड में। ये क्वेश्चन में ऐसे ही दिखा लिखा होता है, डिफेंस बॉन्ड, है ना, और कुछ भी लिखा हो या इन्वेस्टमेंट भी लिखा हो तो उसे भी बैलेंस शीट की एसेट साइड में लिखोगे। मैंने कुछ स्पेसिफिक वर्ड जो बुक में हैं तो वो लेने की कोशिश की है, द पर्टिकुलर वर्ड्स विच आर यूज्ड इन योर टेक्स्ट बुक। नेक्स्ट है बाइसिकल। बाइसिकल एक बार परचेज करते हैं, है ना, बार बार परचेज नहीं करते, एक बार ही परचेज की, 4-5 साल 6 साल जब भी चलती है, बहुत सी बहुत लंबे समय तक भी चलती है, बच्चे तोड़ देते हैं 2-3 साल में। ये भी हमारी एसेट्स में जाएगी, कहाँ जाएगी, एसेट्स में, ठीक है। ओपनिंग बैलेंस शीट है तो ओपनिंग एसेट्स में, और क्लोजिंग बैलेंस शीट है क्लोजिंग एसेट्स में। कुछ बैलेंस में कोई चेंज नहीं आता, ओपनिंग से वो सीधे क्लोजिंग में चले जाते हैं। स्टील अलमीरा, घर में अलमीरा होती है ना, देखोगे बहुत साल से रखी है, चल रही है ना, उस पर यूज कर रहे हैं, हम यूज करते हैं, है ना, ये भी हमारी एसेट्स हैं, ये भी हमारी एसेट्स है, स्टील अलमीरा, है ना। स्टील अलमीरा भी एसेट्स है, रिवेन्यू एक्सपेंडिचर नहीं है। ये ध्यान रखोगे तभी तुमसे क्वेश्चन होंगे, ये ध्यान रखना पड़ेगा तुम्हें, है ना। इसे ध्यान रखोगे तो ये तुम्हारे क्वेश्चन इजीली हो जाएंगे, है ना। तो इसे ध्यान रखो, इससे तुम्हें जो है समझ में आएगा कि हमें करना क्या है ना। स्टील अलमीरा हमारी एसेट्स है। उसके बाद जैसे अब एक छोटा सा एग्जाम्पल और ले लेते हैं क्योंकि उसके बाद ये हमारा काम थोड़ा सा ख़त्म होगा, फिर और कुछ चीज़ें डिस्कस करेंगे जो है, या तो कल करेंगे क्योंकि शायद आई हैव टू टेक लेक्चर फॉर 40 मिनट्स, ठीक है। कॉस्ट ऑफ कार, सॉरी, कॉस्ट ऑफ कार, कॉस्ट ऑफ कार एक बार थोड़ा सा सोच के देखो कि क्या होगा ये कॉस्ट ऑफ कार। इसका मतलब हमने कार, और ये हमारी कहाँ दिखा दिखा रखी है उसने, पेमेंट साइड में, पेमेंट साइड में देखो, रिसीप्ट एंड पेमेंट अकाउंट, इधर रिसीप्ट साइड होती है, रिसीप्ट साइड, एंड दिस साइड इज द पेमेंट साइड। इफ वी विल मेक टी सी एफ ऑफ अकाउंट, डेबिट साइड इज द रिसीप्ट साइड एंड क्रेडिट साइड इज द पेमेंट साइड। इन पेमेंट साइड कॉस्ट ऑफ कार इज गिवन, दैट मीन्स वी हैव परचेज कार, दिस इज परचेज ऑफ कार, परचेज ऑफ कार इज एन अवर एसेट्स, इज एन अवर एसेट्स, ठीक है। अब एसेट्स है तो कहाँ दिखाएंगे, बैलेंस शीट की एसेट साइड में, बैलेंस शीट की एसेट्स में। एक और लेते हैं 21 नंबर, डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन इज द रिवेन्यू एक्सपेंडिचर, रिकरिंग एक्सपेंडिचर जिसे हम बोलते हैं ना, रिकरिंग एक्सपेंडिचर है, बार बार होंगे। डेप्रिसिएशन तो कंटिन्यूस चलता है ना, डेफिनेशन पढ़ी होगी, यू हैव स्टडीड द डेफिनेशन ऑफ डेप्रिसिएशन इन योर 11th टेक्स्ट बुक। डेप्रिसिएशन कंटिन्यू है, ग्रेजुअल प्रोसेस है, और ये हर साल कुछ ना कुछ अमाउंट इसका होता है, तो इसे हम इनकम एंड एक्सपेंडिचर के, इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट, ये जो बनता है ना बेटा, दोबारा मैं जिन बच्चों ने नहीं देखा होगा तो उन्हें मैं बता दूं, इधर हमारी एक्सपेंडिचर साइड आती है और इधर इनकम। जब भी मैं एक्सपेंडिचर वर्ड यूज़ कर रहा हूँ तो उसे इस साइड में लिखना है, जब इनकम वर्ड यूज किया है तो वी हैव टू राइट दैट अमाउंट इन दिस साइड। तो एक्सपेंडिचर अकाउंट के यहाँ लिखेंगे टू डेप्रिसिएशन, और बैलेंस शीट में, है ना, एसेट्स में से
माइनस वी हैव टू सब्सट्रैक्ट फ्रॉम द एसेट्स दैट पर्टिकुलर फ्रॉम दैट पर्टिकुलर एसेट्स, ठीक है, जैसे डेप्रिसिएशन ऑफ बिल्डिंग, वी हैव टू सब्सट्रैक्ट दैट डेप्रिसिएशन ऑफ बिल्डिंग फ्रॉम द बिल्डिंग अमाउंट ऑफ बिल्डिंग, ठीक है। अब बाकी बेटा रिमेनिंग पोर्शन टुमारो ऑनवर्ड वी विल ट्राई टू स्टार्ट सम न्यूमेरिकल क्वेश्चंस। आई होप यू इंजॉयड दिस लेसन। डेफिनेटली दीज टर्म्स विच आई हैव यूज्ड इन दिस क्लास दीज विल बी यूजफुल फॉर यू। डेफिनेटली यू विल गेट सम बेनिफिट ऑफ दीज टर्म्स। एंड व्हेन वी विल स्टार्ट न्यूमेरिकल क्वेश्चंस ऑफ दिस लेसन यू विल इफ यू हैव यू मेमोराइज यू विल लर्न यू विल रीड दीज टर्म्स डेफिनेटली यू विल बी एबल टू डू क्वेश्चंस। टुमारो आई विल स्टार्ट विद सब्सक्रिप्शन, है ना, कैलकुलेशन ऑफ सब्सक्रिप्शन एंड कैलकुलेशन ऑफ मटेरियल कंज्यूम्ड एंड कैलकुले हाँ दीज टू आई विल वी विल डिस्कस टुमारो। थैंक यू बच्चों, थैंक यू।